रखें। आप लोग फोटो खिंचाना है, हम आपको एक सलाह जरूर देंगे कि फोटो खींचने वाला वहाँ पर 50 रुपये लेता है। ये हमने जो उसका फोटो का क्वालिटी देखा, वो हम अद्भुत क्वालिटी है उनके फोटो का। आप जरूर लीजिए इनको फोटो को, ये एक यादगार रहता है। हम ऐसे ही एक्सपेरिमेंटल लिया, ये हमको इतना अच्छा लगा। ये आप देखिए वहाँ जो इनका पेंटिंग है, वो देखिए कैसा है। मैंने 3 फोटो लिए हैं और तीनों ही मुझे इतना खूबसूरत लगा है। ये देखिए ऊपर चारों धान का फोटो ऊपर से लिया है। चलिए सच में एक फोटो खिंचा लो। हाँ, बहुत बढ़िया फोटो है, बहुत बढ़िया फोटो है। हाँ सही, एकदम बहुत बढ़िया फोटो है ना। फोटो बहुत बेहतरीन है ना। फोटो यहाँ है ना, इसलिए बोल रहे हैं कहाँ से ये कैमरामैन कहाँ है, हम बताते हैं आपको। कैमरामैन अभी तो यहाँ से लाया गया है, यहाँ से लिया गया है। हाँ यहाँ बिल्कुल बिल्कुल यहाँ से है, बिल्कुल यहीं का है ये। हाँ ये जो है ये कोना यहीं का है, यहीं कोना का है ये यहाँ यहीं का। अब यहाँ पर आइएगा ना, सेंटर पर आ जाएगा। हाँ बताते हैं, वो अपना सेट रखे हुए हैं, थोड़ा यहीं का लोकल है और मोटा सा है। रुकिए, ये जो ये सेट है ना, ये सेट है। रुकिए, दूसरा आता है जहाँ फोटो तो खिंचाना है कि रुकिए लेकर आते हैं। क्वालिटी हमको बहुत अच्छा लगा। और ये डेट वगैरह सारा